चलो भैया। हमको छू ना लेना, नहीं हाथ उमेट देंगे, टूट ही जाएगा। का हुआ भैया, मार कूट की नौबत आ गई का? हम नहीं जाएंगे बस। का है भैया, भांग वांग पी के आए हो का? भागे से, हट, किसी काम का नहीं। हमसे इस तरह से बात ना करना, थप्पड़ मार देंगे। मार थप्पड़, मार थप्पड़, मार। और चाचा हैप्पी होली। एक ये टोपा बैठे, एक ये आ गए टोपा। भांग खा के आओ का बच्चा? नहीं आज तो नहीं खाई, कल खाया था। तुम रोज खाया करो, काहे तुम्हें खाए ना खाए कोनो असर नहीं। तुम टोपे पैर। हमने 50 रुपए दिए थे, ये 50 रुपए मिली। 50 की नहीं, 2 रुपए की है। बाकी पैसा देखो 35 को गई चिड़िया। चिड़िया? पप्पा, हाँ अरे शर्मा जी का लौंडा लौंडिया लेके भाग गया। तो अब नहीं कहोगे शर्मा जी के लौंडे से कुछ सीख ले ले? यह भट्टगमार। हाँ तो तुम बड़े बड़े ज्ञाता हो जैसे। हाँ है हम ज्ञाता ही हैं। हमसे कायदे में बात किया करो, कनपटी बजा देबे। उठाए चप्पल मुंह में बजा दे गधा।